Bismillahirrahmanirrahim. I hope so all of you are very fine and you are enjoying your studies properly. Today we are going to work on a very important concept of your rock mark book. All of you quickly bring your rock mark book 1. Yes, and what I am going to do today? I am going to do very interesting sort of activity. Today we will study some very important concept of grammar. But before doing this concept, we have to recall our structure of a sentence. Will you please tell me the what is the structure of a sentence? प्यारे प्यारे बच्चों, हम लोगों ने सेंटेंस का स्ट्रक्चर भी तो किया था ना. एक जुमला जब बनता है तो उसमें कौन कौन सी चीजें होती हैं? We are having the structure of the sentence with subject plus verb plus object plus full stop. Do you remember? Yes, we have done this. So today we are going to do very interesting thing related to the sentences. आपको पता है जो sentences होते हैं, they are of different kinds and there are different sort of sentences. But today we will discuss the sentences in the present simple. Yes, there are three tenses over here: present, past and future. Present का मतलब होता है जो हम काम अभी present era में कर रहे होते हैं. अभी आप मुझे देख रहे हैं, प्रेजेंट, अभी जो काम हो रहा होता है, इसको ज़माने हाल भी कहा जाता है कि अभी जो काम हो रहा है. और पास्ट में हम हमेशा बात करते हैं जो काम गुजर चुका होता है. We have done that work, that is over, got it? And in the future, we will work on the sentences, on the works which will happen in the coming time, okay? जो आने वाले दिनों में काम होता है वो फ्यूचर होता है. सो बेसिकली वी आर हैविंग हाउ मेनी टेंसेस? थ्री टेंसेस. हाउ मेनी टेंसेस वी आर हैविंग? थ्री टेंसेस: प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर. यस, हाउ मेनी टेंसेस वी आर हैविंग? थ्री टेंसेस वी आर हैविंग. प्रेजेंट वो काम होता है जो हमारी करंट सिचुएशन होती है, जो काम हम अभी कर रहे होते हैं. पास्ट इज अ वर्क विच वी हैव डन, जो पहले से कर लिया हुआ है, जो हमारी प्रीवियस लाइफ से रिलेटेड होता है. और फ्यूचर वो काम होता है जो अभी पेंडिंग है, जो हमने करना है, जो हम करेंगे, ओके, द कमिंग लाइफ, ओके, गॉट इट? So, सबसे पहले तो आप लोगों ने ये समझ लेना है कि हमारे पास टोटल टेंसेस कितने हैं. प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर. एंड नाउ वी विल वर्क ऑन द प्रेजेंट टेंस. यस, अब प्रेजेंट टेंस में बहुत सिंपल काम करना है आप लोगों ने. प्रेजेंट टेंस में हमने सिंपली देखना होता है कि कौन कौन सी सिंपल प्रेजेंट में चीजें अकर हो रही है. ओके, सो इसके लिए आपको कुछ रूल्स बताऊंगी मैं, कुछ बहुत इंटरेस्टिंग रूल्स. Are you ready for it? So, let's start the present simple tense. We use present simple tense whenever we have to talk about some facts or some truths, or sometimes we have to talk about some routines, habits, opinions, schedules. So, whenever we talk about all these things, we use the present simple tense. Okay? For example, whenever I have to see that the sun rises in the east, it is a fact. The sun rises in the east. ये एक fact है, ये एक हकीकत है. So प्यारे बच्चों, जब भी आप किसी ऐसी हकीकत के बारे में बात करेंगे, इसको हम universal truth भी बोलते हैं. Okay? जब हम किसी भी हकीकत के बारे में बात करेंगे, fact के बारे में बात करेंगे, तो हम उस बात को present simple की रोशनी में करेंगे. Present simple tense always describes facts. Okay? For example, it is a fact that the sun rises in the east. So it is a fact. We have to follow it. So we will use present indefinite over here. Present simple tense. On the other hand, whenever there will be any truths, we will follow present simple tense. For example, teacher teaches us. Teacher तो हमें पढ़ाते ही हैं, और ये तो सच बात है. For example, Quran Pak
tells us the best information. ये एक सच्चाई है, ये एक हकीकत है, ये एक truth है. So जितने भी universal truths होते हैं उन्हें हम explain करते हैं present simple में. अब हम बात करते हैं routines की. हम लोगों की जो regular routines होती है, जो हमने रोजमर्रा काम करने होते हैं, मैं रोजाना सुबह उठता हूँ, मैं स्कूल जाता हूँ, मैं खाना खाता हूँ, ये तो हमारे रेगुलर रूटीन्स होगी ना. रोजाना जो काम हम रेगुलरली करते हैं उन कामों को जब भी हमने इंग्लिश में एक्सप्लेन करना होता है तो हम कौन सा टेंस यूज करते हैं? हम प्रेजेंट सिंपल टेंस यूज करते हैं. बिल्कुल. फॉर एग्जाम्पल, आई विल गिव यू द एग्जाम्पल ऑफ माई फादर. माई फादर reads newspaper. Yes, my father reads newspaper. अब मेरे बाबा जानी सुबह सुबह newspaper पढ़ते हैं और रोजाना पढ़ते हैं, तो ये उनकी क्या है? एक routine है और ये उनकी habit भी है, ये उनकी आदत है, ये उनकी routine है, रोजाना वो इस तरह से करते हैं. तो मैं इसको explain करूंगी present simple में. Understand? इसके बाद मैं आपको समझाती हूँ कि हमारी opinions क्या होती हैं. Habits में हम एक और example भी कर सकते हैं. Like my friend plays cricket daily on his playground. So my friend plays cricket. He plays cricket on daily basis. So I will write a so over here. My friend plays cricket. Okay? It is also a habit. Uski habit hai, uski routine hai ki wo rozana cricket khelta hai. Understand? To is wajah se isko hum explain karenge present simple mein. Uske baad baat aa jati hai hamare opinion ki. Like you can give different sort of opinion on different things. आप मुख्तलिफ चीजों के बारे में अपने मुख्तलिफ ओपिनियंस दे सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई लाइक रेड कलर. इट इज माई ओपिनियन दैट आई लाइक रेड कलर. आई डोंट नो विच कलर डू यू लाइक. यू विल बी हैविंग योर ओन ओपिनियन. वी यूज टू गिव आवर ओपिनियंस इन प्रेजेंट सिंपल टेंस. एंड मोर ओवर व्हेन वी टॉक अबाउट दिस schedules, we always use present simple tense. For example, if I have to tell you the timings of my school, that one when my school gets start, I will always use present simple tense. अगर हमने ये बताना है कि स्कूल कितने बजे खुलता है, तो वो स्कूल का एक schedule होगा ना. मेरी क्लास कितने बजे स्टार्ट होती है, ये क्लास का एक schedule होगा. तो ये हमेशा present simple tense में ही हम explain करेंगे. Okay? For example, my class starts at 8 a.m. Got it? Starts at 8 a.m. So whenever we will talk about any facts, you will recall it with me. Whenever we will talk about facts, truths, routines, habits, opinions and schedules, which tense we will use? We will use present simple tense. Is it clear to you? Yes. Now I will tell you some more very interesting things about the present simple tense. So now we will discuss about the structure of the sentences. Yes, and you have to tell me that what is the main structure of the sentence. The main structure is that we used to write on first of all the subjects, then we used to write on verbs, and then objects, and after the object we use the punctuation mark. Is it full stop or question mark? It depends upon the kind of sentence. आप लोगों को मैंने पहले भी ये बात समझाई हुई है कि हम सबसे पहले सब्जेक्ट को, फिर वर्ब को, फिर ऑब्जेक्ट को लिखते हैं. अब बात करते हैं प्रेजेंट सिंपल की. जब हम बात कर रहे होंगे कुछ फैक्ट्स पे, ट्रुथ्स पे, रूटीन्स एंड ओपिनियंस और हैबिट्स पे, तो तब इस स्ट्रक्चर में क्या तब्दीली आएगी? आज हम इस पे बात करने वाले हैं. ओके, सो वेरी अटेंटिवली लिसन टू मी दैट प्रेजेंट सिंपल टेंस फॉलो द स्ट्रक्चर. फर्स्ट ऑफ ऑल वी यूज्ड टू राइट ऑन द सब्जेक्ट प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब. वर्ब की जगह पे हम क्या लिखते हैं?
first form of verb plus s or es, yes. ये बात आपने हमेशा याद रखनी है. जब हम प्रेजेंट सिंपल टेंस में बात कर रहे होते हैं तो हम फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस का इजाफा करते हैं, उसके बाद हम लगा देते हैं ऑब्जेक्ट को और फुल स्टॉप को. ओके, अब यहाँ पर एक और कंफ्यूजन है जो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करना चाहूंगी. एस या ई एस को किस सूरत में लगाना है और किस सूरत में नहीं लगाना. जब भी हमारा ये जो सब्जेक्ट है, एस या ई एस डिपेंड करता है सब्जेक्ट के ऊपर. अगर तो आपका सब्जेक्ट जो सा है वो सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हम एस या ई एस को फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के साथ ऐड करेंगे. अगर हमारा सब्जेक्ट जो सा है वो सिंगुलर नहीं प्लुरल है, एक से ज्यादा लोगों के बारे में बात हो रही है, तो हम फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस को ऐड नहीं करेंगे. ओके, नाउ आई विल एक्सप्लेन इट वन मोर टाइम फॉर यू. वेरी अटेंटिवली यू हैव टू लिसन दिस पॉइंट, इट इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. Subject plus first form of verb plus sir or ex sir plus object plus full stop. Now where we have to write on this sir or ex sir and where we will not add it. Whenever we will be having singular subject. For example, he, she, it, किसी का कोई नाम like Ali, Umar, any name, I will write a name over here, na? Whatever will be the singular thing, we will write on S and ES over here. Okay? Understand? But on the other hand, so in some cases, we will not add S and ES. When we will not add S and ES, then we will having the plural subject. Jab ye subject hamara plural hoga. जब ये प्लूरल होगा तो कौन कौन से हमारे पास सब्जेक्ट्स के लिए प्रोनाउंस यूज हो रहे होंगे. यहाँ पर हम यूज कर रहे होंगे दे, यू, वी और आई, यस. व्हेनेवर वी विल बी यूजिंग दीज वी विल नॉट एड एस आई एस. ओवर हियर वी विल नॉट एड एस आई एस, ओवर हियर वी विल एड एस आई एस. अंडरस्टैंड? जब भी हमारे पास प्लूरल सब्जेक्ट होगा तो हम एस आई एस को ऐड नहीं करेंगे. एंड मेक श्योर आई प्लूरल तो नहीं है लेकिन आई हमेशा प्लूरल की सेंसेस में यूज होता है और आई इस ग्रुप में ही रहेगा, इस ग्रुप में नहीं आएगा. अंडरस्टैंड? अब ये बात मैं आपको एक सिंपल सेंटेंस से एक्सप्लेन करूंगी. हम लिखते हैं सब्जेक्ट फर्स्ट फॉर्म, एस आई एस ऑब्जेक्ट को मद्देनजर रखते हुए एक छोटा सा जुमला हम लिखेंगे. हम सब्जेक्ट लेते हैं अली को. अली वर्क एट स्कूल. सो नाउ यू हैव टू टेल मी अली इज अ सिंगुलर सब्जेक्ट और अ प्लूरल सब्जेक्ट. अली इज सिंगुलर सब्जेक्ट, so I will add S J E S or not add S J E S? I'll add it. Yes, Ali works. Ali works at school. Ali school में काम करता है. Now I will convert the same sentence in this category. I will write down that they. I will write down they. They work at स्कूल. वो स्कूल में काम करते हैं. दे वर्क एट स्कूल. सो ओवर हियर दिस इज अ थिंग विच इज रिलेटेड टू द प्लूरल, प्लूरल सब्जेक्ट. ये एक जमा का सीगा है, प्लूरल सब्जेक्ट है. ये एक जमा का सीगा है, प्लूरल सब्जेक्ट है. सो इसके साथ क्या यहाँ पर हम एस का इजाफा कर सकते हैं, ई एस या एस लगा सकते हैं? नो, नेवर, कभी भी नहीं लगाएंगे क्योंकि ये तो प्लूरल है. अंडरस्टैंड? यस. शाबाश माय वेरी डियर किड्स, यू मस्ट हैव टू अंडरस्टैंड दिस बेसिक नॉलेज ऑफ प्रेजेंट सिंपल. प्रेजेंट सिंपल इज हैविंग दिस स्ट्रक्चर. से द स्ट्रक्चर विद मी. सब्जेक्ट प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस सर और एक्स सर प्लस ऑब्जेक्ट प्लस फुल स्टॉप. अंडरस्टैंड? स्टॉप इट.
So my very dear students, this concept should be completely clear to you. These all subjects which are in the red color, they are in the danger zone. We will not use SJES with all these subjects. Like I have not used over here, I have crossed it. दे के साथ ES को use नहीं करना. लेकिन ये जो सारे subjects हमारे green color में है, they are in a safe zone. इन सबको तो हम यूज कर सकते हैं. इनके साथ हमने एस या एस का इजाफा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ करना है. ओके, अब हम बात करेंगे काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस की. मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों को तो पता है ये जो मैंने सेंटेंस का स्ट्रक्चर आपके सामने लिखा, ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है. कौन सा सेंटेंस है? ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है. नाउ आई विल टॉक टू यू अबाउट द नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस. फॉर नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल एक्सप्लेन यू द स्ट्रक्चर ऑफ नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस. पॉजिटिव सेंटेंस स्ट्रक्चर, इज इट क्लियर टू यू? इज इट क्लियर टू यू? श्योर? नाउ आई विल टॉक टू यू नेगेटिव सेंटेंसेस. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू एक्सप्लेन मी द व्हाट आर द नेगेटिव सेंटेंसेस. जी, नेगेटिव सेंटेंसेस कौन से होते हैं? वी हैव डन इट. नेगेटिव सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस होते हैं जिनमें हम सब्जेक्ट के बाद नॉट यूज करते हैं. ओके, यहाँ पर हमने नॉट को यूज करना होता है किसी भी हेल्पिंग वर्ब के साथ. तो वो जुमले जिसमें नॉट यूज हो रहा होता है, जिसमें हम किसी भी चीज़ की नफी करते हैं, किसी भी चीज़ के लिए मना करते हैं, उन सेंटेंसेस को नेगेटिव सेंटेंसेस बोलते हैं. व्हाट आर द नेगेटिव सेंटेंसेस? यस, प्लीज टेल मी. द सेंटेंसेस इन व्हिच वी निगेट अबाउट समथिंग, वी यूज टू से नो टू समथिंग, उन सेंटेंसेस को हम नेगेटिव सेंटेंसेस बोलते हैं. फॉर एग्जाम्पल, I will give you the again the example of the same sentence of Ali, that Ali works at school. अगर मुझे किसी को ये बताना है कि अली स्कूल में काम नहीं करता, तो फिर मैं कैसे बताऊंगी? Will you please help me? I will use not. लेकिन यहाँ पर एक बहुत important बात है structure को लेके. हम लिखेंगे subject plus do or does. Plus not. Got it? Plus first form of verb. Plus object. Plus full stop. Understand? अब इस चीज को हम एक और तरीके से भी लिख सकते हैं. हम इसको इकट्ठा भी लिख सकते हैं contracted form में. Don't or doesn't. Understand? We can write it don't or doesn't also, but I prefer to use don't or doesn't, because in this way you will develop your spoken also. Understand? So my very dear sweet kids, whenever you have to convert the positive sentence into the negative sentence, you will use this formula. Yes, say this formula after me. Subject plus don't, doesn't plus first form of verb plus object plus full stop. Yes. And over here, have you noticed one thing? यहाँ पर मैंने first form के साथ SJES का इजाफा किया था, लेकिन यहाँ पर first form के साथ SJES का इजाफा नहीं किया. यहाँ पर first form के साथ SJES तो मैं नहीं लगा रही. क्यों नहीं लगा रही? क्योंकि यहाँ पर हम does को यूज कर रहे हैं. जब हम does को यूज कर रहे हैं तो ES तो इसके साथ ऑलरेडी लगा हुआ है, तो फर्स्ट फॉर्म तो सिर्फ फर्स्ट फॉर्म रहेगी. फर्स्ट फॉर्म के साथ हम SJES का इजाफा नहीं करेंगे. अंडरस्टैंड? अब मैं आपको बताती हूँ कि ये does किसके साथ इस्तेमाल होगा और do किसके साथ इस्तेमाल होगा. वापस हमारे अपने इन दो पार्टीशंस पे आते हैं, जिन्हें डेंजर जोन में हमने जिन सब्जेक्ट्स को रखा था ना रेड कलर में, ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स यूज होंगे do के साथ. और जिन सब्जेक्ट्स को हमने ग्रीन कलर में रखा था, ये सब्जेक्ट्स यूज करेंगे does को. यस, इन सब्जेक्ट्स के लिए हम क्या यूज करेंगे? does. और उन सब्जेक्ट्स के लिए हम क्या यूज करेंगे? वी विल यूज do. यस, उसके लिए हम do को यूज करेंगे और इसके लिए हम does को यूज करेंगे. इज इट क्लियर टू यू? जो सब
सब्जेक्ट्स हमारे सिंगुलर सब्जेक्ट्स हैं, ही शी इट और नेम, इन सारे सब्जेक्ट्स के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा? डज। कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा? डज। और जो सब्जेक्ट्स हमारे डेंजर जोन में हैं, इनके साथ कौन सा यूज होगा? डू। गॉट इट? इज इट क्लियर टू यू? इट इज रियली वेरी इंटरेस्टिंग। बस थोड़ा सा ध्यान दे के आपने अच्छे से अपने दिमाग में ये बात बिठा लेनी है, वो सारे सब्जेक्ट्स जिनके साथ हम एस को नहीं ऐड करते थे ना, उनके साथ हम डज को भी ऐड नहीं करेंगे भाई। उनके साथ हम किसको ऐड करेंगे? डू को, राइट। और वो सारे सब्जेक्ट्स जिनके साथ हम एस या एस को ऐड कर रहे थे, उसके साथ हम डू को ऐड करेंगे या डज को? उसके साथ हम ऐड करेंगे डज को। ये देखिए, मैंने इसके साथ डज लिख दिया है। जिन जिन के साथ एस या एस आता है उनके साथ डज आएगा, जिन जिन के साथ एस आता है उनके साथ डू आएगा। इज इट क्लियर टू यू? नाउ आई विल गिव द सेम एग्जांपल ऑफ अली वन। व्हाट वी हैव डन? वी हैव डन अली वर्क्स एट स्कूल। फर्स्ट ऑफ अली वर्क्स एट स्कूल। अब अली स्कूल में काम नहीं करता। वी हैव टू मेक अ नेगेटिव सेंटेंस। सो हाउ वी विल मेक द नेगेटिव सेंटेंस? We will add a helping verb over here. Over here, before verb, we will add helping verb. यहाँ पर ये तो verb लिखा है ना, works वाला। जब हम helping verb लगाएंगे तो Ali के साथ कौन से वाला helping verb use करेंगे हम? Please tell me. We will ride on Ali doesn't work at school. Yes. What we will do? Ali doesn't work at school. यहाँ पर मैंने क्या किया है? यहाँ पर मैंने इस s को काट दिया है। यहाँ पर देखिए s नहीं है ना, यहाँ पर s add नहीं किया गया। यहाँ पर s को मैंने erase कर दिया, add नहीं किया, और उस s की बजाय यहाँ पर does लगा दिया। Is it clear to you? We have used doesn't over here. Whenever we will use doesn't, we will not use sir after the first form of verb. Clear? Yes. And now it's a time to do the interrogative sentences. Interrogative sentences के लिए भी आपको पहले formula बताना जरूरी है. Negative sentences completely clear हो गया आप लोगों के? Okay. Now I will work on the interrogative sentences. I will raise these all. Interrogative sentences. Interrogative. How I will do the interrogative sentences? ये देखिए यहाँ पर, ये भी मैंने इसके नाम के लिए ये साइन लिख दिया है. इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होते कौन से सेंटेंसेस हैं? इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस होते हैं इन विच वी यूज टू आस्क समथिंग, जिसमें हम किसी भी चीज के बारे में पूछते हैं, हम सवाल कर रहे होते हैं, हम कुछ पूछ रहे होते हैं, हम कुछ इंफॉर्मेशन मांगना चाह रहे होते हैं। तो जब भी हम किसी भी जुमले में कुछ पूछ रहे होते हैं वो इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होता है। कौन सा जुमला होता है? वो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है। अब इंट्रोगेटिव सेंटेंस को प्रेजेंट सिंपल में हम कैसे करेंगे? इंट्रोगेटिव को प्रेजेंट सिंपल में कुछ इस तरह से करेंगे हम कि इसके जो हेल्पिंग वर्ब्स थे ना, डू और डज, वो जुमले के शुरू में आ जाएंगे। डू और डज को शुरू में लिख के हम प्लस सब्जेक्ट प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट प्लस, यहाँ एक बहुत अहम चीज है, गौर से देखिएगा, प्लस क्वेश्चन मार्क। ये दिस क्वेश्चन मार्क इज द स्पेशलिटी ऑफ द इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस। ओके, स्टॉप। So in the interrogative sentences, we must have to take one thing in our mind that helping verb will come in the beginning. Interrogative बनाने के लिए present simple tense में हम इस structure को follow करेंगे। यहाँ पर हमने subject first form s या s object लगाया था ना, ये तो उसका positive structure था। जब negative बनाया तो हमने first form से पहले यहाँ पर do and doesn't लगा दिया था, और अब जब हम इंट्रोगेटिव बना रहे हैं तो हमने डू और डज को शुरू में ले आया है, और इसके एंड पे हमने ऐड किया है क्वेश्चन मार्क। ये बात अच्छे से आप लोगों को समझ आ गई है?
इसको आपने अपने माइंड में रखना है. अब हम करते हैं एक एग्जांपल को. एग्जांपल वी वर डूइंग ऑफ अली दैट अली वर्क्स एट स्कूल. ये एक पॉजिटिव सिंपल सेंटेंस है. अली वर्क्स एट स्कूल. अब इस सेंटेंस को वी हैव टू कन्वर्ट इनटू द इंट्रोगेटिव. व्हेन वी विल कन्वर्ट इनटू द इंट्रोगेटिव व्हाट वी विल यूज विद अली डू और डज. इज अली इन द डेंजर जोन. क्या अली यहाँ पर प्लूरल सब्जेक्ट्स में है. अली के साथ डू यूज करो. क्या अली यहाँ पर आएगा इसके साथ हम डज यूज करेंगे. आप बताए मुझे. ये अली तो एक नेम है और नेम सिंगुलर्स में आते हैं और सिंगुलर के साथ हमने डज यूज करना है. तो मैं इसको इस तरह से इंट्रोगेटिव सेंटेंस में कन्वर्ट करूंगी. डज अली वर्क एट स्कूल. अब यहां पर एक चीज अभी भी बाकी है. आप बताएं मुझे इस जुमले में किस चीज की कमी है. ये साइन ऑफ इंट्रोगेशन. आई विल राइट ऑन एट द एंड इंट्रोगेटिव साइन. डज अली वर्क एट स्कूल. और आपने नोट किया कि वर्क के बाद जो एस था उसको भी मैंने उड़ा दिया है. एस लिख सकते हैं हम यहाँ पर. क्या हमें एस लिखना चाहिए. फर्स्ट फॉर्म के साथ एस चाहिए. इसका इजाफा जो हम पॉजिटिव में करते हैं क्या इंट्रोगेटिव में करना चाहिए. नहीं, हम इसको इजाफा नहीं करेंगे. हम इसको यहाँ से इरेज कर देंगे. डज अली वर्क एट स्कूल. सिंपली इज इट क्लियर टू यू. In this way, you have to understand all the three kinds of sentences in the light of present simple tense, positive, negative and interrogative. Understand? And when you will understand the positive, negative and interrogative sentences, you must have to focus upon the singular and plural subjects. With the singular subjects, we will add sir or as a, and with the plural subject, we will add s and we will not add s. Okay, with the plural, plurals are in the danger zone. So with the plurals, we will not add s. Okay, when we will convert the same sentence into the negative or interrogative, we will use a helping verb. What is the helping verb? The helping verb of present indefinite present simple tense, present indefinite is do, does. ये है हमारा helping verb. Okay. तो इस हेल्पिंग वर्ब को हमने किसके साथ यूज करना है. डू को यूज करना है प्लूरल्स के साथ और डज को यूज करना है सिंगुलर्स के साथ. इज इट क्लियर टू यू. अच्छे तरीके से प्रेजेंट सिंपल की ये तमाम रूल्स एंड रेगुलेशंस आपने समझ लेने हैं और फिर आपने अपनी बुक के ऊपर काम करना है. अब आप सब लोग अपना बुक पेज नंबर 33 खोलेंगे. बुक पेज नंबर 33 के ऊपर हम देख सकते हैं कि प्रेजेंट सिंपल की कुछ बहुत मजे की एक्टिविटीज दी गई हैं. व्हाट आर दीज एक्टिविटीज. कैन यू सी ऑन योर बुक. यस, देयर इज अ मैन एंड ही इज आयरनिंग हिज क्लॉथ्स. व्हाट इज द सेंटेंस. मिस्टर डेविड आयरन्स हिज क्लॉथ. इसका मतलब है कि मिस्टर डेविड ये काम रोजाना के बेस पे करते हैं. तो ये मिस्टर डेविड की क्या है. रूटीन है. ओके, मिस्टर डेविड की क्या है ये रूटीन. इस वजह से ये प्रेजेंट सिंपल सेंटेंस है. और मिस्टर डेविड सिंगुलर थे इसलिए ये आयरन के साथ हमने एस का इजाफा किया है और ये है आयरन. अंडरस्टैंड. अब जरा दूसरी तस्वीर की तरफ गौर से देखिए. ये दूसरी तस्वीर में हमें नजर आ रहा है कि कोई ग्रैंडफादर या फादर है जो न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं. ये हु इज ही इज मिस्टर रॉबर्ट. मिस्टर रॉबर्ट रीड्स अ न्यूज़पेपर डेली. मिस्टर रॉबर्ट रोजाना न्यूज़पेपर पढ़ते हैं. सो ये मिस्टर रॉबर्ट की क्या है. हैबिट है. इस वजह से हम इसको प्रेजेंट सिंपल में लिखेंगे. इसी वजह से रीड के साथ हमने एस का इजाफा किया है. क्लियर. अब देखते हैं जो तीसरे नंबर पर एक पिक्चर है जिसमें एक आदमी एक्सरसाइज करता हुआ नजर आ रहा है. व्हाट इज द सेंटेंस. हु इज ही. ही इज जॉन. जॉन टेक्स एक्सरसाइज डेली. जॉन रोजाना एक्सरसाइज करता है. John takes exercise daily. तो ये भी उसकी एक रूटीन है, एक हैबिट है. वो रोजाना एक्सरसाइज करता है. उसका स्केड्यूल सेट हुआ हुआ है. वो सुबह सुबह उठता है और एक्सरसाइज करता है. इस वजह से इसको हम प्रेजेंट सिंपल में कंसीडर करेंगे.
क्योंकि ये एक रूटीन है और प्रेजेंट सिंपल के साथ साथ हम ये देखेंगे कि क्या टेक के साथ एस आई एस का इजाफा हुआ है. बिल्कुल टेक के साथ एस आई एस का इजाफा हुआ है क्योंकि डेविड एक सिंगुलर था. अंडरस्टैंड. अब एक तस्वीर और बाकी है. क्या है इस तस्वीर में? यहाँ पर हमें एक आदमी नजर आ रहा है. एंड व्हाट ही इज डूइंग? ही इज हैविंग अ ग्लास ऑफ जूस एंड हिज नेम इज क्लिंटन. क्लिंटन टेक्स जूस डेली. क्लिंटन टेक्स जूस डेली. क्लिंटन डेली जूस पीता है. ये भी क्लिंटन की एक हैबिट और एक रूटीन है. इस वजह से इसको प्रेजेंट सिंपल में एक्सप्लेन किया गया है. नेक्स्ट पोर्शन में आप देख सकते हैं नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में कन्वर्ट किया गया है अफर्मेटिव सेंटेंसेस को. अफर्मेटिव सेंटेंसेस आर द पॉजिटिव सेंटेंसेस, द सिंपल सेंटेंसेस व्हिच आर नॉट नेगेटिव नॉट इंट्रोगेटिव. सो इन द अफर्मेटिव सेंटेंसेस वी विल नॉट यूज डू और डस, बट इन द नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस वी विल यूज डू और डस अकॉर्डिंग टू आवर सब्जेक्ट. ओके, so rest of the activity you will do by yourself. You will read these sentences and then you will convert these sentences into the negative or interrogative by using all these rules. One example I will do for you. Okay, the activity is it that change the sentences into negative and into interrogative. So the first sentence is he swims in the water. What is the first sentence? Can you see? He swims into the He swims in the water. So, इसको जब हम negative में convert करेंगे तो हम करेंगे he doesn't swim in the water. और जब हम इसका interrogative बनाएंगे तो हम लिखेंगे does he swim in the water? Understand? In the same way, rest of all the sentences my little kids will do by themselves. Got it? The next topic I will explain you in the next video. Till that you have to do the maximum practice of this concept. Now it's up to you to do the maximum practice. Allah Hafiz. Stay blessed.